प्रीति, अरे ओ प्रीति, क्या हुआ? अरे जल्दी आओ यार। क्या हुआ, क्यों शोर कर रहे हो? अरे सुप्रीत ने पापा बोला। तो बोलता ही है ना। अरे यार अपना होठ हिला के बोला है मुंह से। फिर से बुलाओ तो। सुप्रीत एक बार फिर से पापा बोल देता हूँ। पापा। देखा, मेरा लड़का एकदम समझदार लड़का है। आज मैं अपने लड़के को कुछ भी दे सकता हूँ। बोल बेटा क्या चाहिए तुझे? iPhone 17 Pro Max। तू बोला ही मत कर, अच्छा लगता है। आज अपने दादा और दादी के लिए एक लाइक और 2 कमेंट जरूर करें। दादा और दादी की कसम बच्चों।